हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है स्टडी ITI स्किल्स के एक और नए वीडियो में। पिछले वीडियो में हमने मल्टी सिलेंडर इंजन के लाभ की स्टडी की थी। अगर आपने यह वीडियो नहीं देखा है तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप इसे जरूर देखें। पिछले वीडियो में हमने यह जाना था कि मल्टी सिलेंडर इंजनों में पावर स्ट्रोक उनके फायरिंग ऑर्डर के अनुसार होता है। जहां पर 6 या उससे अधिक सिलेंडर उपयोग होते हैं वहां पर होता है पावर ओवरलैप। आज के वीडियो में हम इसी पावर ओवरलैप की डिटेल्ड स्टडी करेंगे। मेरा नाम है प्रशांत, आइए स्टार्ट करते हैं। फोर स्ट्रोक इंजनों में एक पावर साइकिल क्रैंकशाफ्ट के 2 चक्कर यानी कि 720 डिग्री रोटेशन पर पूरी होती है। 4 सिलेंडर इंजनों में पिस्टन का अरेंजमेंट कुछ इस तरह से होता है कि यदि पहला और चौथा सिलेंडर TDC यानी टॉप डेड सेंटर पर हैं, तो दूसरा एवं तीसरा सिलेंडर BDC यानी बॉटम डेड सेंटर पर होंगे। इसलिए यदि इस समय पहला और चौथा सिलेंडर TDC से BDC की ओर चलना प्रारंभ करेंगे तो उनमें क्रमशः सक्शन और पावर स्ट्रोक होंगे। साथ ही इसी समय दूसरा और तीसरा सिलेंडर BDC से TDC की ओर चलना प्रारंभ करेंगे, इसलिए उनमें कंप्रेशन और एग्जॉस्ट स्ट्रोक होंगे। इसका अर्थ यह हुआ कि क्रैंकशाफ्ट के 180 डिग्री घूमने पर सभी सिलेंडरों में एक एक स्ट्रोक पूरा हो चुका होगा और चारों स्ट्रोक पूरे होने पर क्रैंकशाफ्ट 720 डिग्री घूम जाएगी और इंजन की एक पावर साइकिल पूरी हो जाएगी। लेकिन अगर हम बात करें 6 सिलेंडर इंजन की, तो उसमें एक ही समय पर सभी सिलेंडरों में अलग अलग स्ट्रोक का होना संभव नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, यदि पहले सिलेंडर में सक्शन, दूसरे सिलेंडर में कंप्रेशन, तीसरे सिलेंडर में एग्जॉस्ट और चौथे सिलेंडर में पावर स्ट्रोक चल रहा है, तो 5वें और 6वें सिलेंडर में भी इनमें से कोई ना कोई स्ट्रोक चल ही रहा होगा। यानी कि एक निश्चित समय पर किन्हीं 2 सिलेंडरों में एक साथ पावर स्ट्रोक चल रहा होगा, यानी पावर डेवलप हो रही होगी। किन्हीं भी 2 सिलेंडरों में कुछ समय के लिए एक साथ पावर डेवलप होने के फिनोमेना को ही पावर ओवरलैप कहते हैं। इसे हम डिग्री में रिप्रेजेंट करते हैं। सैद्धांतिक रूप से 6 सिलेंडर इंजन में 60 डिग्री का पावर ओवरलैप होता है, यानी क्रैंकशाफ्ट के 60 डिग्री घूमने तक किन्हीं 2 सिलेंडरों में एक साथ पावर डेवलप हो रही होती है। यहाँ पर एक पॉइंट नोट करें कि जैसा हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि पावर स्ट्रोक एक्चुअल में 180 डिग्री का ना होकर केवल 145 डिग्री का होता है। इसलिए एक्चुअली पावर ओवरलैप 6 सिलेंडर इंजन में 60 डिग्री से घटकर केवल 25 डिग्री रह जाती है और साथ ही 8 सिलेंडर इंजन में पावर ओवरलैप 55 डिग्री की होती है। अब आइए हम पावर ओवरलैप को थोड़ा डिटेल में समझते हैं। इसे हम एक टेबल के द्वारा समझेंगे। हम जानते हैं कि 4 स्ट्रोक इंजन की एक पावर साइकिल 4 स्ट्रोक में पूरी होती है और सभी स्ट्रोक 180 डिग्री के होते हैं। जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया कि 6 सिलेंडर इंजन में पावर स्ट्रोक 60 डिग्री की होती है, इसलिए हमने प्रत्येक स्ट्रोक में 180 डिग्री को 60 डिग्री में डिवाइड कर दिया है। मान लेते हैं कि इस इंजन का फायरिंग ऑर्डर 142635 है, इसलिए इस सिलेंडर में इसी क्रम में फायरिंग होगी। अब हम बात करते हैं पहले सिलेंडर की। इसमें अभी पावर स्ट्रोक होगा। चूंकि पावर स्ट्रोक 180 डिग्री तक चलेगा, इसलिए हमने पहले स्ट्रोक में 180 डिग्री में पावर स्ट्रोक के लिए P लिख दिया है। पावर स्ट्रोक के बाद होता है एग्जॉस्ट स्ट्रोक। यह भी 180 डिग्री तक चलेगा। एग्जॉस्ट स्ट्रोक के बाद सक्शन स्ट्रोक भी 180 डिग्री और फिर कंप्रेशन स्ट्रोक भी 180 डिग्री चलेगा। अब हम आते हैं नेक्स्ट सिलेंडर यानी 4th सिलेंडर पर। इसमें पहले स्ट्रोक पर ध्यान दें। इसमें पावर स्ट्रोक तब स्टार्ट होगा जब पहले सिलेंडर में पावर स्ट्रोक 120 डिग्री हो चुका है और यह स्ट्रोक भी 180 डिग्री चले। अब यहाँ जरा ध्यान दें कि पहले और चौथे सिलेंडर में इस 60 डिग्री तक एक साथ पावर डेवलप होती है। इसे ही हम पावर ओवरलैप कहते हैं। इस सिलेंडर की टेबल को भी पूरा कर लेते हैं।
पावर के बाद एग्जॉस्ट, फिर सक्शन और फिर कंप्रेशन स्ट्रोक होंगे। इसी प्रकार से अगले सिलेंडर में पावर स्ट्रोक तब स्टार्ट होगा जब पिछले सिलेंडर का पावर स्ट्रोक 120 डिग्री हो चुका है। यह भी 180 डिग्री तक चलेगा और इसमें इस 60 डिग्री पावर स्ट्रोक एक साथ होगा, यानी पावर ओवरलैप होगी। इसी तरह सभी सिलेंडरों में पावर स्ट्रोक तब स्टार्ट होगा जब पिछले सिलेंडर में 120 डिग्री तक पावर स्ट्रोक हो चुका हो। अतः एक निश्चित समय पर किन्हीं भी दो सिलेंडरों में 60 डिग्री तक पावर ओवरलैप होता है। आशा करता हूं आप सभी को पावर ओवरलैप का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अभी वीडियो में हमने कई जगह पर फायरिंग ऑर्डर का डिस्कशन किया। इस फायरिंग ऑर्डर की डिटेल्ड स्टडी हम क्रैंकशाफ्ट वाले वीडियो में करेंगे, क्योंकि फायरिंग ऑर्डर क्रैंकशाफ्ट के डिजाइन पर डिपेंड करता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। कीप प्रैक्टिसिंग।